This sensor module name is HCSR04. This sensor use 40 kHz high frequency sound waves for obstacle detection. It uses sonar to determine the distance of an object, just like the bats do. This sensor module has four pins R1, VCC, 2, trigger, 3, echo, 4, ground. The operation is not affected by sunlight or black material. Soft materials like cloth can be difficult to detect. It offers excellent close-range detection with high accuracy and stable readings, from 2 cm to 400 cm, or 1 inch to 13 feet. Its operating voltage is 5 volt or 3.3 volt. Circuit diagram of ultrasonic sensor module with Arduino board. This is the animation, how sound wave reflect from any object. Here is the connection of Arduino with sensor. Sensor VCC pin connect with Arduino 5 volt pin. Sensor ground pin connect with Arduino ground. Sensor trigger pin connect with Arduino digital pin 6. Sensor echo pin connect with Arduino digital pin 7. How this ultrasonic module works? This sensor emits ultrasonic sound waves at 40 kHz. In order to make sound wave emits, we need to give a 10 microseconds high pulse at the trigger pin. The module responds by emitting a sonic burst of 8 pulses. This 8 pulse pattern helps differentiate the pulses emitted by the module from the ambient noise. As soon as the pulses are transmitted, the echo pin goes high and stays high till all the reflected pulses are received. Now you will see how we take work from this sensor by using Arduino program. This is the animation, how sound wave reflect from any object. Through programming, first we will apply 10 microseconds high pulse at the trigger pin. For that, this sensor will emits 8 pulses sound wave. If any object will detect in front of sensor, then this 8 pulses will reflect, and after reflecting, that echo pin detect those high 8 pulses due to time. Depend on time, we can calculate the traveled or any object distance by using sound wave. In the next slide, we will see how we will calculate the distance. How distance calculate from this sensor? We know the speed of sound in air is 340 meter per second. If the echo pin stays high for say t equal to 100 microseconds, then the distance traveled by the waves using this formula t into v equal to s. The result is 3.4 centimeters. So now we can say the distance from the object is S divided by 2 is equal to 1.7 centimeters. Since the waves reflect back from the object and cover the same distance again. So hello guys, हम लोग आज भी same 3 step में प्रोग्राम करेंगे जैसे IR सेंसर का प्रोग्राम किए थे. Same वैसे अल्ट्रासोनिक सेंसर का प्रोग्राम करेंगे 3 step में. तो 3 step में कैसे करते हैं इस प्रोग्राम को, चलिए देखते हैं. स्टेप 1 में क्या करेंगे, सो पहले आर्डिनो सॉफ्टवेयर को ओपन कर लेते हैं. हाँ, सॉफ्टवेयर ओपन हो गया, मैक्सिमाइज कर लेते हैं. सो स्टेप 1, डिफाइन पिन नंबर. डिफाइन आर्डुइनो पिन 6 एज ट्रिगर पिन. Define Arduino pin 7 as echo pin. तो मुझे 6 और 7 पिन को as a trigger और echo pin assign करना पड़ेगा. Simple. So क्या करना पड़ेगा? कैसे करना पड़ेगा? Has
define trigger space देना पड़ेगा, इधर equal to नहीं देना पड़ेगा, trigger pin 6 को assign किया और enter देके define echo pin को 7, echo 7 pin को assign किया। so comment out कर लेते हैं, assign Arduino pin 6 as sensor trigger pin or assign Arduino pin 7 as sensor echo pin। हो गया, so first stage complete। now second stage में, so इधर और एक बार डिफाइन के बाद जो ट्रिगर लिखा हो तो उस वो ट्रिगर आप लोग को कुछ भी लिख सकते हो, ट्रिगर के हिसाब मतलब ट्रिगर के अलावा कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने इधर ट्रिगर लिखा, आप लोग मैं इधर आप लोगों के हेल्प के लिए सिर्फ ट्रिग लिख रहा हूँ। हो गया, वेरिएबल सिर्फ ये वेरिएबल है, एक वेरिएबल असाइन किया। सेकंड स्टेप, स्टेप 2, Set up your Arduino pin as input or output. Set Arduino trigger pin 6 as output. Set Arduino echo pin 7 as input. Now, pin ko assign karne padega input or output hisab se. So, uske liye pin mode function trig comma ट्रिगर पिन को एज अ आउटपुट और इको पिन को एज अ इनपुट ले रहा हूँ। सो ट्रिगर पिन को एज अ आउटपुट ले रहा हूँ, सो आउटपुट हो गया। नेक्स्ट पिन मोड, इको पिन को एज अ इनपुट ले रहा हूँ, हो गया कंप्लीट। सो इधर और एक बात है, हम लोग तो इधर कोई एलसीडी या एलईडी बार ग्राफ या फिर कुछ डिस्प्ले नहीं है हम लोग के पास के उधर इसका आउटपुट शो करेंगे, तो इसके लिए हम लोग सीरियल मॉनिटर को यूज़ करेंगे। तो इसके लिए पहले सीरियल मॉनिटर को एक्सेस कर लेते हैं, सीरियल डॉट बिगिन 9600 baud rate। हो गया, अभी थर्ड स्टेज। For your understanding, I divided step 3 into 3 stage. So what are the stages? Stage A, first clear your ultrasonic sensor. Stage B, apply 10 microseconds high pulse, and then apply low. Stage C, reads the echo pin value, using pulsein function. So, क्या क्या स्टेप? फर्स्ट स्टेज, सेंसर के ट्रिगर पिन में हाई पल्स देना पड़ेगा 10 माइक्रोसेकंड टाइम के लिए। सो क्या करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा? डिजिटल राइट ब्रैकेट के अंदर ट्रिक कॉमा हाई, कितना टाइम के लिए और टाइम। हाँ, इधर इनबिल्ट एक फंक्शन आता है जो मिलीसेकंड और माइक्रोसेकंड डिटेक्ट करता है, मतलब कितना टाइम डिटेक्ट करने के लिए दो फंक्शन है, एक डिले फंक्शन जो मिलीसेकंड डिटेक्ट करता है
और एक माइक्रो सेकेंड के लिए डिटेक्ट करता है कि डिले माइक्रो सेकेंड, डिले माइक्रो सेकेंड्स कितना टाइम के लिए, 10 हो गया, फर्स्ट स्टेज हो गया लूप के अंदर। लूप के अंदर सेकेंड स्टेज क्या है, हाई पास देने के बाद फिर उसको लो करना पड़ेगा, क्योंकि कंटिन्यूसली हाई तो नहीं रहेगा ना, तो हाई पास देने के बाद फिर इसको लो करना पड़ेगा। सो जब तक हाई पास जाएगा तब तक सेंसर में एक 8 पल्स का साउंड वेव जनरेट होगा। 10 माइक्रो सेकेंड के लिए एक हाई पल्स जनरेट करेगा, फिर उसके बाद उसको लो भी करना पड़ेगा। सो लो कर लेते हैं, लो हो गया। सो दो स्टेप हो गया। सो नेक्स्ट स्टेप में इम्पोर्टेंट स्टेप है। सो इम्पोर्टेंट स्टेप किस लिए, क्यों, क्योंकि इको पिन सेंसर का जो रिसीवर है इको पिन, सो इको पिन से कैसे इनपुट लेते हैं। अगर इको पिन जो रिसीव कर रहे हैं, अगर मान लीजिए मतलब सेंसर के सामने कोई भी ऑब्स्टेकल आया तो उसको रिसीवर में क्या इनपुट आ रहा है, रिसीवर में इनपुट चेक करने के लिए एक फंक्शन है पल्स इन। सो पल्स फंक्शन से कैसे हम लोग इनपुट लेते हैं वो देख लेते हैं। पल्स इन दो तीन वैल्यू, एक्चुअली तीन वैल्यू लिखना पड़ता है, लेकिन हम लोग इधर दो वैल्यू लिखेंगे। क्या क्या, एक तो पिन का नेम, वेरिएबल नेम, और क्या उसको क्या चेक करना पड़ेगा, क्या चेक करना पड़ रहा है, लो या हाई, लो से हाई। तो प्रोग्राम में आप लोग देख सकते हैं मैंने पल्स इन दे दिया, पल्स इन तो दे दिया, पल्स इन इको पिन को हाई भी कर दिया, लेकिन हम लोगों को एक वेरिएबल लेना है, उस वेरिएबल के अंदर स्टोर करना पड़ेगा। सो सपोज लिख लेते हैं ड्यूरेशन इक्वल टू पल्स इन, लेकिन ड्यूरेशन तो इस फंक्शन के अंदर है, हम लोगों को तो ड्यूरेशन मतलब ये जो एक वेरिएबल है, वेरिएबल के दो टाइप होता है, एक लोकल वेरिएबल एक ग्लोबल वेरिएबल। सो ग्लोबली मीन्स हम लोग अगर सेटअप फंक्शन के ऊपर स्टार्टिंग में अगर कोई वेरिएबल यूज़ करते हैं तो उसको ग्लोबल वेरिएबल, और फंक्शन के अंदर अगर कोई वेरिएबल यूज़ करते हैं तो उसको लोकल वेरिएबल कहते हैं। सो ग्लोबल वेरिएबल, तो ड्यूरेशन को मैं ग्लोबली ग्लोबल वेरिएबल हिसाब से लूँगा। तो पल्स इन फंक्शन क्या क्या कर रहा है, इधर टाइम रिकॉर्ड कर रहा है। सो उस टाइम के लिए हम लोगों को एक डेटा टाइप लेना है। सो उस डेटा टाइप का नाम है लॉन्ग, लॉन्ग ड्यूरेशन, क्योंकि इसका साइज बहुत बड़ा है। इंट डेटा टाइप में जो साइज है उससे ज़्यादा लॉन्ग डेटा टाइप में उसका साइज है, तो इसीलिए हम लोग इंट के अलावा लॉन्ग ले रहे हैं। कैसे डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, उस डिस्टेंस कैलकुलेशन में उसका सिंपल फार्मूला है वी इंटू टी इक्वल टू एस। तो टी तो मिल गया, अभी वी, वी हम लोगों को पता है कि साउंड वेलोसिटी इन एयर क्या है, 340 मीटर पर सेकेंड। सो उसको सेंटीमीटर पर सेकेंड सेकेंड में कैलकुलेट कर लेते हैं, 0.034 सेमी पर सेकेंड हो गया। वी भी मिल गया, टाइम भी मिल गया, तो अभी डिस्टेंस आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। सो डिस्टेंस के लिए एक वेरिएबल ले लेते हैं, डिस्टेंस इक्वल टू, डिस्टेंस इक्वल टू हम लोग क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस इक्वल टू ड्यूरेशन, ड्यूरेशन मतलब साउंड वेव ट्रैवल करने का टाइम जो पल्स इन फंक्शन से ले रहा है, इनटू साउंड वेलोसिटी इन एयर कितना है, उसको मैं सेंटीमीटर पर सेकंड में ले लेता हूँ। सो सेंटीमीटर पर सेकंड में क्या है, 0.034 हो गया। अभी सो डिस्टेंस मतलब एक कौन सा डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस मतलब ट्रांसमीटर से साउंड वेव जनरेट होने के बाद फिर रिसीवर में आ रहा है, तो वो जो टोटल डिस्टेंस
मतलब साउंड वेव का डबल डिस्टेंस कैलकुलेट हो रहा है। सो हम लोगों को चाहिए क्या, ऑब्स्टेकल के डिस्टेंस। ऑब्स्टेकल के डिस्टेंस लेने के लिए हम लोगों को इसको डिवाइडेड बाय टू करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय टू हो गया। तो हम लोग अभी देख सकते हैं कि इसको सीरियल प्रिंट में सीरियल डॉट और है सीरियल डॉट प्रिंट एलएन लेंगे, क्योंकि हम लोग को वर्टिकली देखना है। क्या देखना है, डिस्टेंस, सिर्फ डिस्टेंस लिख लेते हैं। तो डिस्टेंस का आउटपुट हम लोग ले सकते हैं इधर। और एक बात, हम लोग सपोज अर्डिनो पहले फंक्शन किया हुआ है, फिर उसके बाद आप लोग फिर से कोई प्रोग्राम अपलोड किया, मतलब सेंसर के सेंसर ऐड करने के बाद फिर मोटर ड्राइवर ऐड किया या फिर कुछ एलसीडी ऐड किया, दूसरा कोई भी सेंसर ऐड किया एक अर्डिनो बोर्ड के अंदर। उस अर्डिनो बोर्ड के अंदर इतना सारा सेंसर ऐड करने के टाइम कोई भी अनवांटेड पल्सेस आ जाएगा, तो उस हिसाब से आप लोगों का सेंसर काम नहीं करेगा, क्योंकि सेंसर का तो स्टार्टिंग में हम लोग बोल दिए कि वो हाई पल्स देगा। अगर इनबिल्ट कोई हाई पल्स हो जाएगा तो वो एक्स्ट्रा हाई पल्स ले रहा है, तो इस हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, इसको सिक्योरली चलाने के लिए हम लोग इसको पहले क्लियर कर देते हैं, 2 माइक्रोसेकंड के लिए इसको क्लियर कर देते हैं। जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ। और हाँ, डिस्टेंस मतलब डिस्टेंस वेरिएबल को असाइन नहीं किया था मैं, डिस्टेंस के लिए ज़्यादा मेमोरी मुझे नहीं चाहिए, तो उसके लिए हम लोग इंट डेटा टाइप के लेंगे। लेकिन ड्यूरेशन के लिए हम लोग ने क्या किया, ड्यूरेशन के लिए मतलब लॉन्ग डेटा टाइप को असाइन किया, डिस्टेंस के लिए इंट डेटा टाइप को असाइन किया। हो गया, वेरिएबल वे असाइन किया कर दिया अभी। तो इसको लिखते हैं क्लियर द ट्रिगर पिन फॉर 2 माइक्रोसेकंड, फिर हाई द ट्रिगर पिन फॉर 10 माइक्रोसेकंड। Then again assign low of the trigger pin। हो गया। तो पल्स इन फंक्शन क्या लिखते हैं, इसको भी कमेंट कर लेते हैं। रीड द टाइम टेकन फॉर ऑब्स्टकल डिटेक्शन। इसको भी कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या है, इज इक्वल टू ब्रैकेट के अंदर टी इंटू वी डिवाइडेड बाई टू डिस्टेंस फॉर्मूला। हो गया, तो अभी इसको वेरीफाई कर लेते हैं, कोई गलती है क्या देख लेते हैं। आई थिंक नहीं है, ओ पहले सेव कर लेते डेस्कटॉप में। अल्ट्रासोनिक सेंसर सेव कर लिया, वेरीफाई हो रहा है। ओ एक गलती है। सो डिफाइन करने के टाइम पे हम लोग आईआर सेंसर में क्या देखे थे कि डिफाइन करने के बाद फिर इधर इक्वल टू भी देना पड़ता है, फिर कोलोन भी देना पड़ता है, लेकिन इधर हैज़ डिफाइन करने के बाद हम लोगों को इधर कोलोन कुछ नहीं देना पड़ेगा, ऐसे ही डिफाइन कर दिया। सो अभी कंपाइल कर लेते हैं।
तो और कुछ को प्रॉब्लम नहीं है, हो गया सिर्फ यही। सो मेरा बोर्ड को कनेक्ट कर लेते हैं, पहले कनेक्ट कर लिया। अभी टूल्स पोर्ट आर्डिनो उनो सेट कर लिया और एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, हो गया। अभी अपलोड करते हैं, सो अपलोड कर दिया। तो इसको सीरियल मीटर में देखते हैं कितना डिस्टेंस दिखाता है, देखिए हो गया। सो जब भी मैं ये देखिए स्लोली स्लोली मैं मेरा हाथ को क्लोज ले रहा हूँ और डिस्टेंस कम हो रहा है, हाथ दूर ले जा रहा हूँ तो डिस्टेंस बढ़ रहा है। तो कंप्लीट है। If you like this video, then, for helping your friends, please share it, and please subscribe my channel for the more tech videos, and I will help you to tell you about any technology in a systematic way.